हेलो दोस्तों, तो देख सकते हो हमारे बरमुड़ा में भाई भैंस सुखा है, सब कुछ आ रहा है। ओ भाई साहब, ओ भाई, ओ भाई एलिफेंट आ चुका देखो। मुझे ट्रैक्टर की एक्सीडेंट कर दी दोस्तों, भागना पड़ेगा मुझे तो। ओ भाई मारता है, मुझे तो मारता है। ओ हो भाई, ओ हो भाई साहब। ओ भाई बच गया। तो गाइस देख सकते हो कितने सारे जानवर आ चुके हैं हमारे मरुआ में अपना। ओ भाई जंगली भैंस दलदल में फंस चुके हैं। ओहो। तो गाइस मैं इसमें से हाथी को पकड़ूंगा। ओह भाई, मुझे लगता है मुझे भागना पड़ेगा यहाँ से। ओहो। ओह भाई, मुझे डर लग रहा है भैंसों के। ओहो भाई। गाइस ओह मेरी गाड़ी पर, और यार मेरी गाड़ी दलदल में फंस गई है दोस्तों। ओहो। ओ भाई आखिरी में कितनी जान अभी देखिए।